Hello everyone. So started our day with पेरियार स्पाइसेस एंड आयुर्वेदा गार्डन विजिट। और फर्स्ट डे यही किया और उसके बाद हम होटल चले गए थे। नेक्स्ट डे हमने टी गार्डन एंड टी म्यूज़ियम विज़िट किया। उसके बाद हम लोग वहाँ फेमस हैंडलूम फैक्ट्री भी गए और यहाँ पे हमने सिल्क साड़ीज़ बनते हुए देखी। उसके बाद हम लोग गए नियर बाय वाटरफॉल। वहाँ पे एक छोटा सा बहुत ही अच्छा सा कैफ़े था जिससे व्यू बहुत ही अमेजिंग था। वहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड किया, थोड़ा स्नैक्स खाया, वापस होटल गए। होटल से फिर हम लोग वापस निकल गए कथकली डांस शो देखने के लिए। और इसके बाद हम लौटते टाइम वहाँ पे फेमस जो मकोफा चॉकलेट फैक्ट्री है वहाँ पे भी हम गए। एंड दैट्स इट। I hope you like this video, and if you want to see more content like this, then do follow for more and like, share and subscribe.